अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज जो है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि गाड़ी की जो है वो ट्यूनिंग या मिसिंग कर रही हो गाड़ी, उसमें इंजन पावर नहीं ले रहा हो, तो वो किस तरह से जो है ना वो आप जो है वो रिपेयर करेंगे या उसकी ट्यूनिंग करेंगे या उसके अंदर फॉल्ट कैसे जो है ना डायग्नोस करेंगे, वो बताने जा रहा हूँ मैंने एक जो है वो सुजुकी की जो है ना वो ये देखें, ये सुजुकी वालों की जैपनीज़ है, सुजुकी की कहलाती है ये खरीदी है। तो इसके अंदर जो है ऑटोमेटिक गियर है और ये जो है बिल्कुल पावर नहीं ले रही। मिसाल के तौर पे मैं अपने घर की जो स्लोप है उसके ऊपर भी चढ़ाने जाता हूँ तो वो जो है काफ़ी ज़्यादा पावर जो है वो ले रही थी कि जो है वो ज़्यादा एक्सीलेटर के ऊपर जो है ना बड़ी मुश्किल से जो ना वो चढ़ रही थी। तो अभी जो है वो मैं इंशाल्लाह आपको ये बताने जा रहा हूँ कि इसकी प्रॉब्लम को डायग्नोज कैसे किया जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ, आ जाइए। ये जो है यहाँ पे इसका एयर क्लीनर होता है, तो मैं ऑलरेडी जो है वो ये खोल चुका हूँ वहाँ से। ये देखिए, ये इस तरह से होता है। मैं एक्चुअली इसको जो है ना वो ओपन कर चुका हूँ। तो ये यहाँ पे लगा हुआ होता है, ठीक है, और इसका जो है ये ऊपर वाला टॉप कवर है, ठीक है। ये इस तरह से होता है, ऐसे लगा हुआ होता है। ये आपने देखा होगा। मैंने इसको यहाँ से पिने ओपन करके और उसके बाद एक स्क्रू यहाँ पे है, इसको निकाल लिया है। इसकी एक पेट्रोल की ग्रिप जो है वो यहाँ पे होती है इस जगह पे, उसको मैं ऑलरेडी खोल चुका हूँ ताकि वक्त बच सके। तो उसके बाद जो है मैंने जो है वो इसके अंदर फॉल्ट मैं आपको बता देता हूँ क्या क्या हो सकते हैं। कि इस जगह पे इसके जो है ना यहाँ पे इसके प्लग्स होते हैं और प्लग के ऊपर जो है वो इसकी कॉइल होती है। तो इसके में प्रॉब्लम जो है ना सिर्फ दो हो सकते हैं। एक तो फ्यूल का प्रॉब्लम होता है और दूसरा करंट का होता है। अगर जो है आपके प्लग्स के ऊपर जो है ना वो स्पार्क सही नहीं मिल रहा तो भी इसके अंदर प्रॉब्लम आ सकती है। और दूसरे नंबर पे जो है वो आपके पास अगर जो है किसी किस्म का फ्यूल का प्रॉब्लम है तब भी जो है वो इसके अंदर मसला होता है। तो फ्यूल पंप जो है वो बहुत हाई प्रेशर के ऊपर जो है यहाँ से फ्यूल आता है। ये फ्यूल का फ़िल्टर है, ये चोक हो जाए तब भी प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ से पेट्रोल जो है जो कार्बोरेटर को आता है तो वो जो है वो सही सप्लाई नहीं हो रहा होता। और दूसरे नंबर पे इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियाँ हैं, EFI जितनी भी हैं, उसके अंदर जो है ये सारा पेट्रोल गाड़ियों का सिस्टम जो है वो करंट के ऊपर चल रहा होता है। अगर जो है आपका बैटरी का करंट कम है या आपका जो है जनरेटर जो है इसका वो करंट सही नहीं दे रहा तब भी जो है ये मिसिंग हो सकती है। लेकिन ये 30% के करीब जो है ना ये वाला प्रॉब्लम होता है कि जनरेटर करंट ना दे रहा हो तो ये प्रॉब्लम आए। ज़्यादा 70% जो है इसका प्रॉब्लम जो है वो यहाँ पे जो आपके प्लग्स होते हैं उसके साथ होता है। ये देखिए, ये 660 सीसी है इंजन इसका। ये 1, 2 और 3 इसके नीचे प्लग हैं, ये कॉइल कहलाती हैं। इन तीनों को कॉइल कहा जाता है जिसमें जो है वो ये करंट जो है वो बनता है। मैं आपको अभी बताता हूँ कि ये किस तरह से खुल के चेक होती हैं। ये देखिए, इसमें चारों में जो है ना वो इस तरह से ये लगे हुए होते हैं, नट बोल्ट होते हैं। ये नट लगा हुआ है, इसको आप खोलेंगे। खोलने के बाद जो है आप फिर इनको बारी बारी तीनों को चेक करेंगे। तो चेक करने का तरीका जो है वो मैं आपको बताऊंगा अभी। सबसे पहले जो है आपने क्या करना है कि इन तीनों कॉइल्स को खोल लेना है। खोलने के बाद जो है वो ये चेक करना है कि किस तरह से ये प्रॉब्लम डायग्नोज करेंगे आप। ये मैंने खोल लिए हैं। अब मैं गाड़ी को जो है वो स्टार्ट करने जा रहा हूँ। 1 मिनट आप रुकिएगा ज़रा। ये देखिए, ये गाड़ी मैंने स्टार्ट कर ली है। सबसे पहले जो है मैं इसको कॉइल को हटाऊंगा ताकि ये प्लग काम करना छोड़ जाए। ये देखें, मैंने इसको निकाला है तो ये देखें ये काम जो है वो इंजन में थोड़ा सा स्लो हो गया है। इसका मतलब है कि ये प्लग सही काम कर रहा है। तो दूसरे नंबर पे मैंने इसको देखा है, ये भी सही काम कर रहा है। और तीसरे नंबर पे ये है मेरे पास,
इसके ऊपर ये प्लेट लगी हुई है, मैं इसको यहाँ से खोल लेता हूँ, ये ग्रिप होती है। ये देखें, ये सबसे बेहतर काम कर रहा है। इसका मतलब है कि ये बिल्कुल परफेक्ट है ये वाला। अच्छा, इन दोनों में जो है वो थोड़ा सा मुझे इशू लग रहा है, वो मैं आपको डायग्नोज करके बताता हूँ। ये देखें, ये जो प्लग है इसको मैं चेक करने के लिए इसको पूरा निकाल रहा हूँ मैं। ये देखें, जो है मैं इसको चेक करूँगा कि ये जो है, करीब करें ज़रा कैमरे को। ये देखें, आपको करंट नज़र आ रहा है यहाँ पे, दिखाइए कैमरे के करीब करके दिखाइए। ये इस जगह पे करंट जो है वो ये आपको नज़र आ रहा है, मैं दिखाता हूँ कहीं ऐसी जगह पे करके। ये देखिए, ये करंट लीक हो रहा है, देखिए नज़र आ रहा है आपको। ये स्पार्क जो है, इसका मतलब है कि ये वाला ये कॉइल है ये लीक है। इसकी लीकेज की वजह से आपका करंट जो है वो प्लग को सही नहीं पहुंच रहा, ठीक है। तो मैं इसको जो है ना वो चेंज करूंगा, या इसकी रिपेयरिंग जो है वो प्रॉपर तरीके से तो नहीं हो सकती। ये देखें, मैं इसके करीब कोई भी चीज़ कर रहा हूँ तो ये करंट जो है वो लीक हो रहा है। ये देखें, ये लीकेज की वजह से उस प्लग पे करंट पूरा नहीं जाता और गाड़ी आपकी मिसिंग करती है या जोर नहीं लगाती। तो मैं अब इसको वापस लगा रहा हूँ, लगाने के बाद मैं चेंज करूँगा, चेंज करके फिर आपको मैं दिखाता हूँ कि ये कैसे होती है। अच्छा, ये देखें, ये मैंने इसकी टेपिंग की है। इसमें यहाँ से जो है ना, ये इस जगह पे ब्रेकेज थी, ब्रेक होने की वजह से करंट जो है ये लीक हो रहा था, ठीक है। लीकेज की वजह से यहाँ से करंट जो है वो बॉडी के साथ स्पार्क करके पावर जो है इस जगह पे कंज्यूम हो जाती है। जो करंट बनता है प्लग में स्पार्क होता है, वो प्लग की जगह यहाँ पे बॉडी के साथ कंज्यूम हो जाता है। उस प्लग पे स्पार्क नहीं होता, और स्पार्क ना होने की वजह से जो है वो उस जगह पे ब्रस्ट नहीं होता, फ्यूल जो है जाता है, उसकी वजह से गाड़ी धुआं भी दे सकती है आपकी और पावर भी नहीं लेगी। ये सारे इश्यूज़ होते हैं। मैंने इसको अच्छी तरह से यहाँ से टेप किया है। ये टेम्परेरी में है, इसका हल करके जो है वो आपको दिखा रहा हूँ, वरना इसका ये परमानेंट हल नहीं है। इसकी कॉइल जो है वो चेंज होगी। ये सेम कॉइल जो है ओरिजिनल जो है वो काबली भी मिल जाती हैं, और इसके अलावा जो है नई भी मिल जाती हैं। तकरीबन 1000 रुपये से लेके 2000 के दरमियान ये होती है। इसके अंदर यहाँ से प्लग बैठता है। ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह से टेप कर दिया। टेप करने के बाद मैं दोबारा इसके ऊपर जो है ना इसका रबर का कैप जो है ये चढ़ा रहा हूँ। उसके बाद जो है ये देखिए, मैं यहाँ पे इसको जो है ना ग्रिप लगा रहा हूँ। ये ग्रिप लगाई है। लगाने के बाद अब मैं जो है वो इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ आपको कि इसके अंदर स्पार्क कितना है, ठीक है। ये मैंने जो है वो गाड़ी स्टार्ट की है। स्टार्ट करने के बाद अब मैं जो है इसको निकाल रहा हूँ। ये देखें अब कितनी एक्सीलेटर कितना कम हो गया है इसका, कि इसके ना होने की वजह से ये देखें स्पार्क से पहले कंज्यूम हो रहा था, अब जो है वो स्पार्क नहीं हो रहा और ये पावर पूरी दे रही है। अब मैं इसको यहाँ पे कर रहा हूँ, ये करीब करें, ये देखें किसी किस्म का करंट जो है लीकेज नहीं है। ये टेपिंग करने की वजह से जो है ना, ये इस जगह पे देखें आपको लीकेज नज़र नहीं आ रही, पहले बहुत ज़्यादा लीकेज थी। तो अब मैं इसको लगाऊंगा तो देखना कितना जो है इसका पावर कैसे बढ़ती है, RPM बढ़ जाएंगे इसके गाड़ी के, आपको आवाज़ से पता चल रहा होगा। ये जो है इसकी इस तरह से रिपेयरिंग हो जाती है। उसके अलावा जो है आपकी गाड़ी अगर जो है वो सही तरीके से फ्यूल का इशू है या कोई सेंसर काम नहीं कर रहा, तो आपके पास ये जो है इसका कार्बोरेटर कहलाता है। इसके ऊपर 1, 2 और तीसरा सेंसर जो है वो इस जगह पे लगा हुआ है। 3 सेंसर हैं। इसको थ्रॉटल बॉडी जो है ये कहलाती है। यहाँ से गाड़ी जो है सक्शन होती है एयर की, और एयर सक्शन के साथ जो है वो सारा सिस्टम जो है ना इसका होता है। अब देखिएगा, मैं इसका एक्सीलरेटर दूंगा तो कितनी जल्दी ये पकड़ दी है। ये साउंड जो है ना फ़ौरन एक्सीलेटर के साथ इसको उठना चाहिए। इसी तरह से आपने रेसिंग कार्स देखी होंगी। रेसिंग कार्स के अंदर यही सिस्टम होता है कि आप वो 100% इसकी कॉइल्स और इसके सेंसर्स, जितना भी कंप्यूटराइज सिस्टम है एक दूसरे के साथ लिंक है, वो सारे का सारा जो है वो बिल्कुल सही काम कर रहा होता है। और उसके साथ जो है गाड़ी आप एक्सीलेटर के ऊपर पाउंड रखते हैं तो बिल्कुल शूट हो जाती है। तो अब जो है वो इसका फॉल्ट जो था, जो गाड़ी पावर नहीं ले रही थी और मुझे रैंप के ऊपर बहुत परेशानी हो रही थी, तो वो डायग्नोज हुआ है कि आपके पास जो है आपकी कॉइल्स जो है इसके अंदर प्रॉब्लम था। अगर आपकी कॉइल जो है वो सही हो तो उसको इस तरह से चेक किया जाता है। मैं इसको इसके साथ रिप्लेस कर दूं, रिप्लेस करके फिर मैं देखूंगा
इसके रिप्लेसमेंट में कॉइल का मसला है या प्लग का मसला है। अगर कॉइल दोनों सही हैं तो फिर आपको प्लग चेंज करना होगा। इसके नीचे प्लग होते हैं, प्लग को खोलें, खोलने के बाद उसको रिप्लेस कर दें। वो आपका सॉल्यूशन जो है प्लग की वजह से जो मसला आ रहा है वो हल हो जाएगा। तो 2 प्रॉब्लम्स जो है वो यहाँ पे आपको मैंने बताई कि क्या क्या हो सकती हैं। नंबर 1 कि आपकी कॉइल के अंदर प्रॉब्लम हो सकता है। नंबर 2 आपके उसी कॉइल को अगर आप रिप्लेस करके एक दूसरे चेक करते हैं सही है तो फिर आपका प्लग का प्रॉब्लम होगा। ठीक है, तो आप प्लग को चेंज करेंगे। अब जो है वो मैं आपको ये बताऊंगा कि आपका थ्रॉटल बॉडी जो है वो किस तरह से आप उसकी क्लीनिंग कर सकते हैं, किस तरह से उसकी जो है सर्विस कर सकते हैं, जो कि नॉर्मली ज़्यादातर जो है वो गाड़ी की ट्यूनिंग के लिए जब जाती है तो वो सारे काम होते हैं। उसके अंदर जो है वो फ्यूल इंजेक्टर्स क्लीन करते हैं और ज़्यादा मसला जो है वो फ्यूल इंजेक्टर का भी हो सकता है, थ्रॉटल बॉडी के सेंसर का भी हो जाता है। अगर सेंसर का मसला होगा तो आपके पास जो है इंजन चेक लाइट आएगी, तो इसकी सेंसर की क्लीनिंग से जो है वो चेक लाइट जा सकती है। अगर फिर भी आपकी चेक लाइट नहीं जा रही तो इट्स मीन कि आपका सेंसर कोई काम नहीं कर रहा, उसकी क्लीनिंग की ज़रूरत नहीं है, उसको जो है रिप्लेस करने की ज़रूरत है। ठीक है, तो अगली जो वीडियो है मेरी उसके अंदर मैं आपको जो है वो थ्रॉटल बॉडी को किस तरह से जो है ना उसके सेंसर की क्लीनिंग होती है, थ्रॉटल बॉडी की कैसे क्लीनिंग होती है वो बताऊँगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस जो है मेरी तरफ से जो आएँ वो आपको मिल सकें। थैंक यू वेरी मच।